topic called as qualities of a good leader. Qualities of a good leader. So first is that leader has fresh ideas. So what I have done, I have used the human body to remember qualities of a good leader. Ideas, I have used this I. This is I. Idea. This is I of English language. Second, initiative. He take initiative. This is I for initiative. He take initiative. Two I's. Idea, he has idea. Anna Hazare. He take initiative to come to the Delhi. He came to, he's taken initiative. Third, decision. This is D in my face. D. You can see my face. D is there. D for he take decisions. Fourth, he listened to his followers. Listening is also a quality of a good leader. Fifth, he has a vision. Eyes, I've written vision. Sixth, he has sense of responsibility. Now I can use this as my nose should be responsible when I am among all the students. Sense of responsibility. Seventh, he has communication skills. Good communication skills. Seventh, eighth, he has good personality. Ninth, he is kind hearted. He or she is kind hearted. Tenth, he has a clean kapde, clean image. 10 qualities. Now you can remember. Read, I forget. I see, I remember. Ek rule hai ye. I read, I forget, I see, I remember. The person who has made the principle of management, the person who has prepared a chapter of planning, organizing, financing, is a person who is sitting in the market and making the chapter. He's looking at the classroom, teacher is teaching, there is a dead book in front of you and you are trying to mug it up. All we are doing, something other people are doing, we copy them. We don't want creative ideas, we don't use them. And some of us lose creativity with the passage of time. But it's a cloth of MBA karte hain, we wear and we enjoy. All we want to create enjoyment. Why not to create enjoyment in business studies? So, aaj hum kya karenge? Pehli baat, three senses use karni hai. Ab film mein kya kitni senses hoti hai? You are seeing the movie. You are enjoying the movie. Listening to dialogues, teen senses to yahi pe hogi. 85% to retain ho gayi hoga. You can do in business studies also. To, if I give you 10,000 daily for 300 years, that is equal to cells we have in our mind. But we are not using, we are only using 10% of the power of the brain. We can remember 4 encyclopedias, we can learn 14 languages, all that we can do. So that is believe in the power of the mind. You know, once you start thinking that you have less powers, it will power will decrease. Your thoughts, you know, thoughts is out of, thoughts can go out of the mind. Your power can be more than, this is, we have a brain. One we have, one is that plastic body we have. One are our thoughts. Our thoughts control us. If once you start feeling something, you start saying that I am feeling headache, you start feeling headache after some time. This is a principle of concept. You say business study is difficult, never say business study is difficult. It is so easy. Never give wrong information to your brain. Next. Brain ki frequency ko control karna hai. I read, I forget, I see, I remember. Ye maine aapko bata diya. Ye aapne bhi baad mein likh bhi lena. Main aapko teen char crux ke point bata dunga. So what we are going to start with the slides. So we are starting with the chapter. Okay, chapter se start kar rahe hain hum log. So there are three techniques we are going to use. One is the procedural memory method. One is journey method. One is linking method. Three methods we use karenge. The method which I explained immediately, qualities of a good leader. 10 points bataya aapko maine. It was a linking method. What is a linking method? Whatever you want to remember should be linked with something which is already stored in the mind. So mere paas human body mere mind mein stored thi. It can be a car. It can be anything. Anything can be linked with the something already stored in the mind. Ye rule hai pehla to. Theek? Isko bolte hain link. Journey method means you can make a story of something. Example, if I am entering into, assume, dekho, we don't have two eyes. We have four eyes. We don't have 2 ears. We have 4 ears. Some are using 4 ears and 4 ears and 4 eyes. All the people like A.R. Rahman. All the people like Prabhu Deva. They're using more of their power. Even by closing your eyes, you can see. After closing your eyes, you can see anything. We make a story. Bana rahe hain. No, it was not there previously. Because we was not getting salary on time and our tenure was not fixed. Kya bola? Salary nahi milti thi. And number of years we will work was not fixed. So there was no discipline in us. Discipline, salary, tenure.
तो मैंने पूछा इफ देयर वाज एनी प्रॉब्लम वी हैव फेस्ड, कि यस वी हैव फेस्ड अ प्रॉब्लम. मैं कहा कभी प्रॉब्लम हुई है? यस देयर वाज फाइट अमंग अस. तो मैनेजमेंट के पीपल दे केम टू अस एंड दे एक्सप्लेन्ड अस कि यूनिटी इज स्ट्रेंथ, स्प्लिट डी कॉर्प्स, यूनिटी इज स्ट्रेंथ. एंड देन दे टेल अस इफ यू वांट टू इंक्रीज योर सैलरी, यस सर वी वांट टू इंक्रीज योर सैलरी, कैन यू हैव टू डू वन थिंग, लीव योर इंडिविजुअल इंटरेस्ट, थिंक अबाउट जनरल इंटरेस्ट ऑफ द स्कूल, एंड यू हैव टू वर्क इन वन डायरेक्शन, यूनिटी ऑफ डायरेक्शन. सर वेयर वी विल गेट डायरेक्शन? यूनिटी ऑफ कमांड, यूनिटी ऑफ कमांड, यूनिटी ऑफ डायरेक्शन. लीव इंडिविजुअल इंटरेस्ट, थिंक अबाउट जनरल इंटरेस्ट. 7 पॉइंट आई हैव कवर्ड अप टिल नाउ. फर्स्ट पॉइंट आई हैव आस्क्ड हिम, डिसिप्लिन, सैलरी, टेन्योर, देन यूनिटी स्ट्रेंथ, देन यूनिटी ऑफ डायरेक्शन, यूनिटी ऑफ कमांड, लीव इंडिविजुअल इंटरेस्ट, थिंक अबाउट जनरल इंटरेस्ट. नाउ आई एंटर्ड इन द स्कूल. व्हेन आई एंटर्ड इनटू स्कूल आई वाज ऑन रिसेप्शन, एवरीथिंग वाज इन ऑर्डर एंड देयर वाज रिटन वी बिलीव इन इक्विटी, ऑल आर इक्वल, ऑर्डर इक्विटी. देन आई एंटर्ड इनटू प्रिंसिपल रूम. मैंने कहा मैम देयर आर 3500 स्टूडेंट इन डीपीएस द्वारका, हाउ यू कंट्रोल, देयर आर लॉट ऑफ स्टूडेंट्स. मैम कहती है आई डोंट डू एनीथिंग. मैं कहा मैडम व्हाट यू आर टेलिंग मी, आई डोंट डू एनीथिंग. मैं कहा व्हाट इज पॉसिबल, कहती है मैडम, कहती है आई टेक इनिशिएटिव टू डिवाइड द वर्क, इनिशिएटिव डिवीजन ऑफ वर्क. मैं कहा एवरीवन फॉलोज यू, मैडम कहती है. मैं कहा व्हाट इज दिस, सेंट्रलाइजेशन. मैंने कहा मैम इससे काम चलता है? मैम कहती है अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी स्केलर चेन, अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी स्केलर चेन. दिस इज हाउ 15 पॉइंट्स. देखो इफ व्हाट वी डू नॉर्मली क्या होता है कि हम ना प्रोसीजर को सोचते नहीं है. जिस चीज को मैंने करना है ना, नॉर्मली मैं रूटीन में चल रहा हूं. मेनी टाइम यू लर्न सर्टेन टॉपिक्स बाय ओनली लर्निंग प्रोसीजर. जैसे एग्जाम्पल है मैनेजमेंट एज ए प्रोफेशन, आई वॉन्ट टू लर्न मैनेजमेंट एज ए प्रोफेशन, मैं लर्न करना चाहता हूं. तो टू लर्न इट आई डोंट हैव टू रिमेंबर एनीथिंग. मुझे क्या करना पड़ेगा, आई हैव टू थिंक अबाउट एनी प्रोफेशन, आई हैव टू थिंक अबाउट ए प्रोफेशन, हाउ ए पर्सन बिकम ए प्रोफेशनल पर्सन, हाउ ए नॉर्मल पर्सन बिकम ए प्रोफेशनल पर्सन, मुझे सोचना पड़ेगा. उसके अंदर क्या है, सिंपल सिस्टम, दे 6 पॉइंट्स आर देयर. मैं इसको एक्सप्लेन कर रहा हूं, उसके बाद वी विल स्टार्ट विद चैप्टर. जो मैं टॉपिक एक ले रहा हूं, ये भी क्वेश्चन है, मैनेजमेंट एज ए प्रोफेशन. पहला क्या है कि बॉडी ऑफ लैंग्वेज, व्हाट इज बॉडी ऑफ लैंग्वेज. जैसे वी हैव ए बॉडी ना, तो दे मेक ए कोर्स स्ट्रक्चर दैट इज कॉल्ड एज बॉडी ऑफ लैंग्वेज. जैसे लॉ करना है तो लॉ की एक बॉडी ऑफ लैंग्वेज है, देर आर बुक्स इन दैट लॉ, जो कोर्स सिलेबस है जिसको, दैट इज कॉल्ड एज बॉडी ऑफ लैंग्वेज. यू हैव टू लर्न इट इन थ्री ईयर्स और यू कैन लर्न इन 5 ईयर्स. टू टाइप ऑफ प्रोग्राम आर देयर टू बिकम ए लॉयर. ठीक है, स्टेप्स क्या है कि आपको पहला बॉडी ऑफ लैंग्वेज, सेकंड यू हैव टू एक्वायर द नॉलेज. पहला एक बॉडी ऑफ लैंग्वेज है, सेकंड क्या है उसको एक्वायर करना है आपने, एक्वायर. ठीक, एक्वायर. थर्ड क्या है कि ऑलवेज जिस भी प्रोफेशन में यू वांट टू मेक एनी थिंग एज प्रोफेशन, कोई भी सर्विस को प्रोफेशन बनाने के लिए पहला चाहिए बॉडी ऑफ लैंग्वेज, सेकंड यू हैव टू एक्वायर इट, थर्ड इज यू हैव टू रजिस्टर अंडर सम रजिस्टर्ड बॉडी, गवर्नमेंट की बॉडी होगी. एग्जाम्पल लॉयर बनने के लिए कहां करना पड़ेगा, बार काउंसिल ऑफ इंडिया, बीसीआई, वेरी गुड, बार काउंसिल ऑफ इंडिया. देन द प्रोफेशन मीन्स गिविंग सर्विस एंड गेटिंग रिवार्ड्स. ऑल लॉयर्स, ऑल डॉक्टर्स गिव, दे ट्रीट यू एंड गेट मनी, रिवार्ड एंड सर्विसेज रिलेटेड. सिक्स्थ, दे शुड हैव एथिकल स्टैंडर्ड्स. 6 पॉइंट है इसके अंदर. और आपको नोट्स, वन वाज जर्नी मेथड 14 प्रिंसिपल, वन वाज लिंकिंग मेथड व्हेन आई एक्सप्लेन क्वालिटीज ऑफ ए गुड लीडर, देन आई हैव एक्सप्लेन वन मोर मेथड, व्हाट इज प्रोसीजर मेमोरी. जैसे मैं एग्जांपल कहता हूं प्रोसीजर मेमोरी क्या है, आई से लव प्लीज, कल आप यहां सुनाएंगे आके कि आप सुबह स्कूल में हाउ यू रीच टू स्कूल. पहला यू वेक अप, से गुड मॉर्निंग टू पापा, देन गो टू बाथरूम, देन कम एंड चेंज योर क्लोथ्स, देन यू विल टेक योर ब्रेकफास्ट, देन यू विल गो आउट ऑफ द गेट, देन यू रीच टू द बस, कम बाय बस, देन एंटर द गेट स्कूल एंड रीच इन द ऑडिटोरियम, देन देयर विल बी प्रेयर एंड देन यू कैन गो टू योर क्लासरूम. लव यू हैव टू रिमेंबर इट, मैडम कहती है मैं क्लास से बाहर निकाल दूंगी. लव कहता है मैम ये कोई याद करने की चीज है, ये याद करने की चीज है, वो क्या हो गया है, ये तो हम करते हैं. जो हम करते हैं याद थोड़ी करना पड़ता है, सारी बिजनेस स्टडी हम करते हैं, हम उसे याद क्यों करते हैं, वी डोंट
use all the powers. We take it as dead body. We don't take it as the person who has written it. समझाइए मेरी बात. आप उसको enjoy करना शुरू कर दो. आप subject को enjoy करना शुरू कर दो. तुम्हें मजा आना शुरू होगा. अब तुम मान लो, मैं कहता हूँ जो planning में हम planning में learn करते हैं वो planning में आप करते हो. जब आप उसको देखोगे हम करते हैं. अब example मैंने बताया, एक बंदे ने lawyer बनना है, lawyer. तो मैंने कहा तुझे ये करना पड़ेगा. अभी 6 स्टेप है ना, मैं इसके नोट्स भी बताऊंगा कैसे बनाने हैं. तो 6 के 6 स्टेप याद हो जाएंगे आपको. अगर हमने देखा एक लॉयर स्टडी कर रहा है, कितना बुक्स की स्टडी कर रहा है, तो हमने कहा बुक्स में लिख दिया बॉडी ऑफ लैंग्वेज, स्टडी कर रहा है, लिख दिया एक्वायर कर रहा है, उसके बाद क्या कर रहा है, रजिस्टर करा रहा है, उसके बाद क्या कर रहा है, रजिस्टर होने के बाद ही इज इन द मार्केट, ही इज गिविंग सर्विस एंड गेटिंग रिवार्ड. नाउ ही हैज टू फॉलो एथिकल स्टैंडर्ड्स. ये पॉइंट याद हो गए. दिस इज हाउ यू टू रिमेंबर. नाउ वी आर स्टार्टिंग द चैप्टर 1. द 5 टॉपिक्स I have taken in the 5 topic liye maine. Ye 5 topic main cover kar raha hu. If you want to cover any other topic, we will cover that also. Theek hai, hum wo bhi topic cover karenge. Aur bhagwan ne aapko taakat di, agar aap us taakat ko use nahi karenge, what will happen? If God has given you certain powers and you are not using that power, what will happen? It will decrease, it will diminish. Aapko pata hai, every person, all of you can swim without learning swimming when you start early. Pure world mein 8 मंथ का चाइल्ड लिया गया, एवरी चाइल्ड वाज एबल टू स्विम. हर एक बच्चा स्विमिंग कर पा रहा था, 8 महीने का बच्चा. सिर्फ उन्होंने पानी में उसको फ्लोट किया, थोड़ा सा उसको जरा सी सपोर्ट दी, हर एक बच्चा स्विमिंग कर पा रहा था. बट वी आर नॉट एबल टू स्विम. रीजन बिकॉज वी डोंट नो, वी वॉज नॉट नोइंग इट. 6-7 जनरेशन ने वेद लिखे हैं. इतनी पावर हमारे अंदर है याद करने की, रिमेंबर मेमरी की. बट वी हैव बाय नॉट यूजिंग वी आर लूजिंग इट. योर लेफ्ट हैंड इज स्ट्रॉन्ग और राइट हैंड, रीजन यू आर यूजिंग मोर ऑफ इट. कहीं लेफ्ट स्ट्रॉन्ग होगा, कोई लेफ्टी है यहाँ पे, लेफ्टी कोई लेफ्टी नहीं है यहाँ पे, तो लेफ्टी मतलब ये होगा तो उसको लेफ्ट स्ट्रॉन्ग होगा. अब अमिताभ बच्चन का कौन सा, अभिषेक बच्चन कौन सा स्ट्रॉन्ग है, लेफ्ट स्ट्रॉन्ग है. अच्छा अब हम स्टार्ट कर रहे हैं. देखो प्लीज जी आपने यूज करना है, सुनो व्हाट इज द थिंग. देखो बेटे देयर आर 5 सेंसेस टेक्निक्स, मींस यू हैव टू, यू कैन यूज 5 सेंसेस, यू कैन यूज 3, 2, 4 और 5. ट्राई टू यूज 3 सेंसेस, ट्राई टू फील द सब्जेक्ट. वंस यू स्टार्ट फीलिंग द सब्जेक्ट ना, no need of memorizing. और दूसरी बात, second, you can use your imagination and visualization, जैसे मैंने use किया. अब देखो मैं अगर मैं सोचता हूँ ना, मेरे में with the grace of God, I am practicing, I have a power. Once I am sitting somewhere, I can reach to any other place in my mind. ये topic को तो पहली बात याद रखना, linking method use करेंगे तो आप तो एक तो senses use करेंगे अपनी, एक तुम क्या करोगे, imagination and visualization use करोगे. ठीक है, anything can be used while learning this information. Now, these are characteristics of management. अब ये characteristics of management के अंदर मैंने क्या किया, I've taken a tank, विजेता टैंक ले लिया मैंने, विजेता टैंक ले लिया, जितने भी पॉइंट्स हैं मैंने टैंक पे लिख दिए. तो सबसे मैंने ऊपर लिखा क्या लिखा, ग्रुप एक्टिविटी, पर्सन पे लिख दिया ग्रुप एक्टिविटी. अच्छा उसकी बैरल पे मैंने लिख दिया इनटेंजिबल फोर्स, फोर्स है उसके अंदर पता ना, इनटेंजिबल फोर्स. उसके सामने क्या लिख दिया, गोल लिख दिया. अच्छा उसके नीचे मैंने लिख दिया उसके इंजन के ऊपर मल्टी डायनेमिक फंक्शन. डायनेमिक कहीं भी मूव कर जाता है और मल्टी डायमेंशनल है, इसकी डायमेंशन चेंज हो सकती है. ठीक है, उसके बाद मैंने क्या लिखा, मैंने उसके एक साइड पर लिख दिया परवेजिव फंक्शन. परवेजिव होता है एट ऑल लेवल्स, उसका वेट ऑल लेवल पे बढ़ रहा है, परवेजिव फंक्शन ऑल लेवल्स. फिर मैंने नीचे लिख दिया कंटिन्यूस प्रोसेस, टायर चलते रहते हैं, कंटिन्यूस प्रोसेस है. दीज आर द 7 करेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट. वी आर नाउ कमिंग टू नेक्स्ट पॉइंट, दैट इज ऑब्जेक्टिव्स ऑफ मैनेजमेंट. इसको मैंने बना दिया. देखो तुम एक होता है निमोनिक्स, निमोनिक हम ऑलरेडी यूज करते हैं, मैं जान के निमोनिक यूज नहीं कर रहा. निमोनिक्स में क्या होता है, हम पहले वर्ड्स को ले लेते हैं.